जय हिंद साथियों जो 2019 में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की भर्ती निकली थी, अब उनका रिटन एग्जाम हो चुका है, रिजल्ट आ चुका है और अभी जो टाइपिंग टेस्ट होने जा रहा है साथियों, उसकी तैयारी आपने पहले से कर रखी होगी। उसमें ध्यान रखने वाली बातें क्या है टाइपिंग टेस्ट के दौरान। साथियों, सबसे बड़ी बात होती है कि टाइपिंग टेस्ट के दौरान घबराहट की वजह से आप गलतियां कर सकते हैं, तो सबसे पहले अपने ऊपर कंट्रोल कीजिए, क्योंकि सेल्फ कंट्रोल बहुत ही ज़रूरी है टाइपिंग टेस्ट के दौरान। क्योंकि वहाँ पर अगर आपके हाथ थोड़े से भी बैठ गए तो आप गलतियाँ कर दोगे और लगभग 15 गलतियों से ज़्यादा अगर आप गलतियाँ करोगे तो आपको क्वालिफाई नहीं किया जाएगा, आप फेल हो जाओगे। तो साथियों, अपने ऊपर पूरा कंट्रोल करिए और अच्छे से टाइपिंग की प्रैक्टिस कीजिए। और जिसकी प्रैक्टिस अभी कंप्यूटर पर 40 के आसपास आ रही है, टाइपिंग की जो स्पीड है, अगर आपकी 40 की स्पीड आ रही है तो आप हर रोज़ कम से कम 2 से 3 घंटे लगाइए। मान के चलिए आप एक बार में 30 से 35 मिनट अगर टाइपिंग करोगे तो आप निश्चित ही आप पास हो सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा हेडेक लेने की ज़रूरत नहीं है कि आपको टेस्ट में क्या होगा, आपका टेस्ट क्वालिफाई होगा या नहीं होगा, ऐसी बातें मन से निकाल दीजिए। क्योंकि जो होगा वो तो होगा ही, उसको कोई मिटा नहीं सकता। तो आप अपनी तरफ से क्या कर सकते हैं टाइपिंग टेस्ट के दौरान, वो मैं इसमें पूरा बताना चाहूँगा। एक तो आप पूरा अपने उंगलियों के ऊपर पूरा कंट्रोल कीजिए, मन को पूरा शांत रखिए और टाइपिंग टेस्ट जिस दिन होगा उससे आप 2 दिन पहले टाइपिंग को बिल्कुल बंद कर दीजिए। क्योंकि आप लगातार टाइपिंग करोगे, एक दिन भी नहीं छोड़ोगे तो इससे क्या पजल ही हो गया आप। सेम ऐसे ही मैं वीडियो में बताता था रिटन एग्ज़ाम के लिए भी कि आप 2 से 3 दिन पहले जब रिटन एग्ज़ाम होता है तो बुक छोड़ देनी चाहिए। सेम ही मैं टाइपिंग टेस्ट के लिए भी कहना चाहूँगा कि साथियों, अगर आपका टाइपिंग टेस्ट अभी नवंबर के मंथ में है तो आपने 2 दिन पहले टाइपिंग की जो प्रैक्टिस है उसको छोड़ देना है और टाइपिंग टेस्ट के लिए आपको तैयार रहना है। और इसमें आप ज़्यादा न सोच करके, जब आप एक था साथियों, आपने उसमें करना क्या, जब आप टाइपिंग टेस्ट के शुरू होने से पहले आप मान के चलो 20-20 या 30-30 लड़कों का बैच बनाया जाएगा, तो आपको पूछा जाएगा कि कोई कुछ टाइपिंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन करना चाहता, तो आपके मन में जो भी शंकाएं हैं, आपको जो भी पजल आपके दिमाग में चल रहा है कि ये कैसे होगा, वो कैसे होगा, बैक स्पेस का यूज होगा, आप पूरे क्वेश्चन अपने टाइपिंग टेस्ट का जो सेंटर है वहाँ के ऑफिसर से बात करके, जो ड्यूटी पर वहाँ पे हैं, उनसे पूछ करके अपने दिमाग में जो भी क्वेश्चन उनको क्लियर करना ज़रूरी है। तो साथियों, तो टेस्ट के दौरान आपको शर्माना बिल्कुल नहीं है, आपके दिमाग में जो भी क्वेश्चन आएंगे उसको बिल्कुल क्लियर कर लेना है साथियों। तो वीडियो को मैं ज़्यादा लंबा ना करते हुए ये विराम देता हूँ साथियों। तो आशा करता हूँ अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आप सक्सेस ज़रूर होगे। बेस्ट ऑफ लक साथियों, जय हिंद।